शर्मिला जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। शर्मिला जी किसी ने आपको दिल से कॉल लगाया है, प्लीज़ कॉल उठाएं और बात करें। मिसेस शर्मिला प्लीज़ पिकअप द कॉल। शर्मिला जी किसी ने आपको कॉल लगाया है, अगर आपके पास थोड़ा सा समय हो तो प्लीज़ कॉल उठाएं और बात करें। मिसेस शर्मिला प्लीज़ पिकअप द कॉल। शर्मिला जी कोई आपसे बात करना चाहता है, आपको कॉल लगा रहा है, बार बार आपके पास कॉल लगाया जा रहा है। शर्मिला जी प्लीज़ कॉल उठाएं और बात करें। शर्मिला जी प्लीज़ पिकअप द कॉल।